अपॉन वेस्ट मिंस्टर ब्रिज, ये एक पेट्रार्चन सोनेट है, 14 लाइन सोनेट है, जिसमें विलियम वर्ड्सवर्थ डिस्क्राइब करते हैं लंदन शहर की खूबसूरती को, जो सुबह सवेरे वो देखते हैं वेस्टमिंस्टर ब्रिज पर से, जो लंदन का फेमस ब्रिज है। इस ब्रिज पर से देखी हुई खूबसूरती उन्हें एंथ्राल करती है, कैप्टिवेट करती है। उसका पैनोरामिक लैंडस्केप, उसका दिलकश नज़ारा, उसकी ब्यूटी, उसकी कामनेस, क्वाइट नेचर जो उनके सामने है। सो लेट अस सी द पोएम अपॉन वेस्टमिंस्टर ब्रिज। अर्थ हैज़ नॉट एनीथिंग टू शो मोर फेयर। दुनिया के पास, ज़मीन के पास इससे भी ज़्यादा कोई खूबसूरत चीज़ दिखाने के लिए हो सकती है, ऐसा मुझे नहीं लगता, ऐसा शायर कहते हैं। डल वुड ही बी ऑफ सोल हु कुड पास बाय। वाकई में वो सुस्त मिजाज ही कोई होगा, कोई मुर्दा दिल इंसान ही होगा जो यहाँ से पास बाय करे, यहाँ से गुजरे और उससे कैप्टिवेट हुए बिना, उससे माइल हुए बिना, उसकी तरफ अट्रैक्ट हुए बिना न रह सके। अ साइट सो टचिंग इन इट्स मैजेस्टी, ऐसे नज़ारे से कैप्टिवेट हुए बिना जो अपने मैजेस्टी में, अपनी ग्लोरी में, अपनी वंडरफुल ग्लोरी में बहुत टचिंग है, दिल को छू लेने वाला ये नज़ारा है। दिस सिटी नाउ डॉथ लाइक अ गारमेंट वियर। ये शहर अब सुबह की लाली के वक्त ऐसा लगता है जैसे कि सुबह की खूबसूरती का गारमेंट पहने हुए है, सुबह की खूबसूरती का गहना पहने हुए है। खामोश शहर, सुबह लोग सोए होते हैं, खामोश नज़र आता है। बेयर है ये शहर, एकदम खुला नज़ारा है, कोई हसल बसल नहीं है, कोई ट्रैफिक नहीं है, एकदम साइलेंट बेयर नज़ारा, खुली खूबसूरती वाला नज़ारा। शिप्स, टावर्स, डोम्स, थिएटर्स एंड टेम्पल्स lie open unto the fields and to the sky। जहाज, मीनारें, गुंबद, थिएटर्स और टेम्पल्स नीचे नज़र आते वेस्टमिंस्टर ब्रिज के, एकदम खुले हैं वो। किसके लिए खुले हैं? unto the fields, खुले मैदानों के लिए, and to the sky, आसमानों के लिए। यहाँ पे शायर ने शिप्स का जिक्र करके यहाँ पे थेम्स नदी पर चलने वाले शिप्स का इशारा किया है जो वेस्टमिंस्टर ब्रिज पर से नज़र आते हैं। यहाँ पे टावर्स का जिक्र करके शायर ने द आइकॉनिक टावर ऑफ लंदन का जिक्र किया है, और यहाँ पे डूम्स का जिक्र करके शायर ने द डूम ऑफ सेंट पाउल कैथेड्रल का जिक्र किया है। मीन्स these add to the beauty of the London city as seen at dawn, all bright and glittering in the smokeless air। ये सब खूबसूरत नज़र आते हैं, चमकदार नज़र आते हैं स्मोकलेस एयर में, सुबह की ठंडी ठंडी हवा में, जहाँ पर कोई आलूदगी नहीं, कोई प्रदूषण नहीं है। ऐसी हवा में चमक रहा है ये शहर अपनी खूबसूरत लैंडस्केप के साथ भी, और शहर की खूबसूरत मीनारों और गुंबदों और जहाज़ों के साथ भी। Never did sun more beautifully steep in his first splendor valley, rock और hill। शायद इससे पहले कभी सन इतनी खूबसूरती से नहीं चढ़ा होगा, सूरज इतनी खूबसूरती से नहीं चढ़ा होगा अपने पूरे पहले शबाब में। पहले शबाब मीन्स सुबह सवेरे, इतनी खूबसूरत सुबह शायद कभी नहीं हुई होगी। सूरज ने कभी इतनी खूबसूरती से ऊपर चढ़ाव नहीं किया होगा अपने पूरे शबाब में, किसी वैली पर, किसी रॉक पर से या किसी हिल पर से, जितनी खूबसूरती से वो चढ़ता है लंदन शहर पर सुबह सवेरे। never felt a calm so deep। कभी भी मैंने कभी नहीं देखा, न कभी महसूस किया इतना पुरसुकून, इतना गहरा एहसास। The river glideth at his own sweet will। जो दरिया है, रिवर यहाँ पे थेम्स जो रिवर है इसके बारे में कह रहे हैं। थेम्स रिवर जो वेस्टमिंस्टर ब्रिज के नीचे है, ये इसका जो कल कल बहना है, ऐसा लगता है अपनी पूरी नेचुरलिटी के साथ, अपनी पूरी मर्जी से, स्वीटली, बड़े ही खुशनुमा अंदाज से, बहुत ही स्वीट लग रहा है उसका बहना। ऐसा स्वीट लग रहा है जैसे कोई परिंदा आसमान में ग्लाइड करता हो। डियर गॉड,
The very houses seem asleep, and all that mighty heart is lying still. ऐ मेरे प्यारे रब, ऐ मेरे खुदा, the very houses seem asleep. यही वो मकानात हैं, ये पूरे सोए हुए हैं. यहाँ पे हाउसेस से इशारा लोगों से है. लंदन के लोग इस टाइम में इतनी खूबसूरत नज़ारे जब निकला हुआ है जो दिखाई दे रहा है, ऐसे खूबसूरत मौके पर भी लंदन के लोग सोए हुए हैं. यहाँ पे लोग सोए हुए हैं की जगह शायर कह रहा हाउसेस सीम असलीप. तो यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच शायद सिनेक्डॉक यूज़ कर रहा है. वेयर पार्ट इज़ यूज्ड फॉर होल एंड ऑल दैट माइटी हार्ट इज़ लाइंग स्टिल. और ये जो माइटी हार्ट है, ये जो धड़कता दिल है लंदन का, ये भी खामोश पड़ा है. मीन्स लंदन की सारी गहमा गहमी, हसल एंड बसल, ये जो धड़कता है लंदन का शहर, वो खामोश पड़ा है सुबह की लालीक्स at dawn in the morning. The poet expresses his wonder in the last two lines as to how a mighty city like London, which normally beats with life and vigor, is in so much silence and tranquility at dawn or during sunrise. All people and all hustle and bustle seems to be at a standstill. So that is the end of the poem. See you then in our next video. Till then, goodbye.